तो हेलो गाइस, तो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि 200 मिलियन का सब्सक्राइबर प्ले बटन कैसा होता है। 200 मिलियन का सब्सक्राइबर प्ले बटन कैसा होता है। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अब तो देखिए अनबॉक्सिंग होना स्टार्ट हो गया है। तो भाई चलिए अब हम लोग देखेंगे 200 मिलियन का सब्सक्राइबर बटन कैसा होता है। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो भाई ये देखिए काफ़ी कुछ बहुत ही यूनिक है भाई ये बटन। तो इसमें भाई टाइगर बना है, जैसे आप देख सकते हैं सिल्वर टाइगर चैनल का नाम लिखा रहेगा आपका। भाई बहुत ही अच्छा है ये, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा वीडियो को अच्छा लगा हो तो। 300 मिलियन होने के बाद 6 भेजना। अगर आप भी YouTube को प्रैंक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो हम सबको 300 मिलियन सब्सक्राइबर प्ले बटन भेज सके।